हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका टेक बोल्ड यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, बहुत बार ऐसा होता है कि आपके फ़ोन पर साउंड नहीं आता है, यानी कि आपके मोबाइल पर अगर कोई कॉल भी करता है तो भी साउंड नहीं आता है। अगर आप यूट्यूब पर या कहीं से भी वीडियो देख रहे हैं तो भी आपके मोबाइल पर साउंड नहीं आता है, आवाज़ नहीं आता है। तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, चलिए मैं आपको इस वीडियो में बताता हूँ। यानी कि अगर आपके फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रहा है तो उस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। दोस्तों, मैं आपको इस वीडियो में 2 स्टेप बताने वाला हूं। दोनों को आपके मोबाइल पर मतलब अप्लाई करना है, तब आपका ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और आगे जानते हैं। देखिए, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए सबसे पहले आपको सेटिंग को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा साउंड एंड वाइब्रेशन का। ठीक है, साउंड एंड वाइब्रेशन का आपको एक ऑप्शन मिलेगा। अगर आपको ये ऑप्शन यहाँ पर नहीं मिल रहा है तो यहाँ से आप सर्च करके भी जान सकते हैं कि आपका ये ऑप्शन कहाँ पर है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको सर्च कर लेना है अगर आपको यहाँ पर नहीं मिल रहा है ऑप्शन तो यहाँ पर आपको साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन मिल जाएगा। सिंपली आपको इसी के ऊपर साउंड एंड वाइब्रेशन के ऊपर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। ठीक है, क्लिक करने के बाद यहाँ पर इस प्रकार से इंटरफेस आ जाएगा। तो देखिए, यहाँ पर अगर आपका ये तीनों जो आपको दिख रहा है यहाँ पर मीडिया, रिंगटोन और अलार्म्स का, तो अगर आपका ये तीनों मतलब साउंड बढ़ा हुआ नहीं है तो भी आपका ये प्रॉब्लम हो सकता है। अगर आपका यहाँ पर इस प्रकार से ऑफ किया हुआ है सभी का साउंड तो भी आपका ये प्रॉब्लम हो सकता है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है कि सभी का साउंड को आपको यहाँ पर बढ़ा लेना है। ठीक है, बढ़ा लेना है सभी का साउंड, जो भी आपको यहाँ पर दिख रहा है तीनों का आपको यहाँ पर साउंड को बढ़ा लेना है। ठीक है, बढ़ाने के बाद ये आपका प्रॉब्लम जो हुआ था वो सॉल्व हो जाएगा। बहुत बार ऐसा होता है कि यहाँ पर आपका जो भी साउंड रहता है वो ऑफ किया हुआ रहता है। ठीक है, ऑफ किया हुआ रहता है जिसकी वजह से आपके मोबाइल पर आवाज़ नहीं आता है, पहला नंबर। सेकंड नंबर, अगर आपका ये करने के बाद भी आपके मोबाइल पर साउंड नहीं आ रहा, आवाज़ नहीं आ रहा है, तो आपको क्या करना है कि आपको मोबाइल को पहला नंबर की ऑफ करना है। ठीक है, ऑफ करने के बाद ऑन करना है, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है कि आपका ऑटोमेटिकली आपके मोबाइल से आवाज़ जो है वो रिमूव हो जाता है, यानी कि हट जाता है अपने आप। तो यहाँ पर क्या होता है कि आपका मोबाइल ऑटोमेटिकली ये आवाज़ को जो है रिमूव कर देता है, क्योंकि यहाँ पर बहुत बार ऐसा होता है कि आपके मोबाइल पर जो है आवाज़ जो है ऑटोमेटिकली रिमूव हो जाता है, यानी कि ऑटोमेटिकली हट जाता है। तो ये प्रॉब्लम होता है, तब आपको क्या करना है कि आपको एक बार मोबाइल को ऑफ करने के बाद फिर से आपको ऑन कर लेना है। ठीक है, यहाँ पर आपको मोबाइल पावर ऑफ का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आप क्लिक करके ऑफ कर लेना है आपको मोबाइल को। ठीक है, तो ये 2 काम अगर आप कर लेते हैं तो आपका जो आवाज़ नहीं आ रहा था मोबाइल पर वो प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही। इस प्रकार से अपने प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। चलिए वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर आप लोगों को वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक कर दीजिएगा और चैनल को अगर आप लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।